नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका नया दोस्त नितिन और मैं बताऊँगा आज आइसर के सभी ट्रैक्टरों के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर देना और चैनल की अन्य वीडियो देखना। धन्यवाद। देखिए तो आइसर कैसे काम करती। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले बोल देता हूँ कि सभी ट्रैक्टर का प्राइस जो है अलग अलग स्टेट में अलग अलग होता है, लेकिन इस वीडियो में मैंने जो भी प्राइस बताया है उसी प्राइस के आसपास ही आपको मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा दोस्तों तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पाइए सभी ट्रैक्टरों की जानकारियाँ। धन्यवाद।